नमस्कार, साहित्य मंच में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी द्वारा रचित कविता समर शेष है। समर शेष है अर्थात युद्ध अभी बाकी है। 15 अगस्त सन 1947 में जब हमारा देश स्वाधीन हुआ तो यह स्वाधीनता बहुत सारी उम्मीदें लेके आई। उस समय हमारा देश बहुत सारी समस्याओं से जूझ रहा था, जिनमें भूख, गरीबी, बेरोजगारी, सामाजिक असमानताएं, आपसी विद्वेष, ये प्रमुख समस्याएं थीं। लोगों को ये उम्मीद थी कि जैसे जैसे वक्त बीतेगा हम इन समस्याओं से उबर जाएंगे, लेकिन आज़ादी के 7 वर्ष बीत जाने के बाद भी जब यह समस्याएं जस की तस बनी रहें या बस थोड़ी बहुत ही कमी आई तो दिनकर जी काफ़ी विचलित हो गए और उनकी लेखनी ने यह रचना रच डाली। वैसे तो यह कविता 1954 के हालातों को मद्देनज़र रखते हुए लिखी गई थी, लेकिन जब हम यह कविता पढ़ते हैं तो यह कविता आज भी हमें प्रासंगिक लगती है, या यूँ कहें कि यह कविता आज़ादी के बाद हर दौर में प्रासंगिक रही है। तो आइए प्रस्तुत करते हैं कविता समर शेष है। ढीली करो धनुष की डोरी, तरकस काकस खोलो। किसने कहा युद्ध की बेला चली गई, शांति से बोलो। किसने कहा और मत बेदो हृदय वहनी के शर से, भरो भुवन का अंग कुमकुम से, कुसुम से, केसर से। कुमकुम लेपो किसे, सुनाओ किसको कोमल गान। तड़प रहा आंखों के आगे भूखा हिंदुस्तान। फूलों के रंगीन लहर पर ओ उतराने वाले, ओ रेशमी नगर के वासी, ओ छवि के मतवाले। सकल देश में हालाहल है, दिल्ली में हाला है। दिल्ली में रोशनी, शेष भारत में अंधियाला है। मखमल के पर्दों के बाहर, फूलों के उस पार, ज्यों का त्यों है खड़ा आज भी मरघट सा संसार। वह संसार जहां तक पहुंची अब तक नहीं किरण है, जहां क्षितिज है शून्य अभी तक अंबर तिमिर वरण है। देख जहां का दृश्य आज भी अंतः स्थल हिलता है, माँ को लज्जा वसन और शिशु को ना छीर मिलता है। पूज रहा है जहां चकित हो जन जन देख अकाज, 7 वर्ष हो गए राह में अटका कहां स्वराज। अटका कहां स्वराज, बोल दिल्ली तू क्या कहती है। तू रानी बन गई वेदना जनता क्यों सहती है। सबके भाग्य दबा रखे हैं किसने अपने कर में, उतरी थी जो विभा हुई बंदनी बता किस घर में। समर शेष है यह प्रकाश बंधी गृह से छूटेगा, और नहीं तो तुझ पर पापिनी महावज्र टूटेगा। समर शेष है उस स्वराज को सत्य बनाना होगा, जिसका है यह न्यास उसे सत्वर पहुंचाना होगा। धारा के मग में अनेक जो पर्वत खड़े हुए हैं, गंगा का पथ रोक इंद्र के गज जो अड़े हुए हैं। कह दो उनसे झुके अगर जो जग में यश पाएंगे, अड़े रहे अगर तो ऐरावत पत्तों से बह जाएंगे। समर शेष है जनगंगा को खुलकर लहराने दो, शिखरों को डूबने और मुकुटों को बह जाने दो। पथरीली ऊंची जमीन है तो उसको तोड़ेंगे, समतल पीटे बिना समर की भूमि नहीं छोड़ेंगे। समर शेष है चलो ज्योतियों के बरसाते तीर, खंड खंड हो गिरे विषमता की काली जंजीर। समर शेष है अभी मनुज भक्षी हुंकार रहे हैं, गांधी का पी रुधिर
जवाहर पर फुंकार रहे हैं। समर शेष है, अहंकार इनका हरना बाकी है, वृक को दंतहीन, अही को निर्विश करना बाकी है। समर शेष है, सपत धर्म की लाना है वह काल, विचरे अभय देश में गांधी और जवाहर लाल। तिमिर पुत्र ये दस्यु कहीं कोई दुष्कांड रचे ना, सावधान हो खड़ी देश भर में गांधी की सेना। बलि देकर भी बलि स्नेह का यह मृदुवत साधो रे, मंदिर और मस्जिद दोनों पर एक तार बांध हो रे। समर शेष है, नहीं पाप का भागी केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उनके भी अपराध। यह प्रस्तुति आपको कैसी लगी? अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। यदि अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें, और हाँ, अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।